जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक आसंतु नजर पकाइबा आज सारा दिन सबुठ बड़ खबर उपरे भिडियोटी को निश्चित शेष जाए देखा सहित आपण मान एरिया मानक कौन बड़ खबर अच्छी निहाती कमेंट माध्यम जनातु वीडियो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करने सहित घंटी ऑल करने भूलि देरी नक आरंभ करबा। जय जगन्नाथ नंबर 1 निर्धारित समय पूर्व ओडिशा छुईला मौसुमी दक्षिण ओडिशार किछि अंचल को हेला अग्रसर। ओडिशा छुईला मौसुमी वायु दक्षिण ओडिशार किछि अंचल को मौसुमी वायु अग्रसर होछि। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दक्षिण ओडिशार किछि अंचल को अग्रसर होछि। तबे निर्धारित समय पूर्व ओडिशा छुईछि मौसुमी वायु। 1999 मसीह मे 28 तारिख रे मौसुमी ओडिशा छुईथिला। सेही बळी 2009 मसीह मे 25 तारिख रे ओडिशा छुईथिला मौसुमी। गत 24 तारिख रे केरल छुईथिला दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु। निर्धारित समय 8 दिन पूर्व दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु केरल रे प्रवेश करिथिला। 16 वर्ष परे एथर 16 केरल छुईथिला मौसुमी। 2009 मसीह रे मे 23 तारिख रे केरल रे मौसुमी वायु प्रवेश करिथिला। 2001 मसीह रे मौसुमी वायु केरल रे 16 अग्रसर होइथिला। नंबर 2 राज्य रे चिन्हट हेले 5 कोविड पॉजिटिव। राजधानी रु 4 जन आक्रांत। राज्य में 5 जन कोविड आक्रांत चिन्हट होती। यह समस्त आक्रांत खोर्धा जिलार होइथिबा बेले सेथि मध्यरु 4 जन राजधानी भुवनेश्वर और जड़े जटणी अंचल रही। 5 आक्रांतक मध्य 4 जन पुरुष और जड़े महिला रही जनापड़ी। अन्यपटे देश में कोविड स्थिति को नहीं केंद्र सरकार पक्षर बसवाक गुरुत्वपूर्ण बैठक स्थगित रही। खूब शीघ्र नुआ तारीख घोषणा हेबो बोली जनापड़ी। केंद्र स्वास्थ्य सचिव अध्यक्षतार यह बैठक हेबार थिला। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सबु राज्यर अधिकारी सामिल हेबार कार्यक्रम रहितला। देश में व्यापुथिबा 2टी भारिएंट रे केवल थंडा काश लक्षण देखा जाउछि। नंबर 3 24 घंटा रे अवपात रे परिणत हेबो सृष्ट लघुचाप। 24 घंटा रे अवपात बंगोपसागर रे सृष्टि लघुचाप स्पष्ट चिन्हट होछि। एही लघुचाप आसंता 24 घंटा रे घनीभूत होई अवपातर रूप नेब उत्तर दिग को गति करी अवपात रे परिणत हेब, जहार प्रभाव रे एबे राज्य रे वर्षा लागि रहउछि। आसंता 31 तारिख पर्यंत राज्य रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। घड़घड़ी सह पवन बहिबा नै पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। पाणीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार लघुचाप प्रभाव रे 5 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। से जिला गुड़िक है कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, रायगड़ा और कोरापुट। यह सबु जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। एही सबु जिलार जिलापाल माननकु सतर्क रहबाकू कहिसेंती एसआरसी। एसबु भितरे ओडिशा रे एथर अधिक वर्षा हेबो बोली आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र कहिसेंती। नंबर 4 खरीफ ऋतु पूर्व चाषी को उपहार बढ़िला धान दर। कृषि ऋण उपरे बड़ घोषणा। केंद्र मंत्रिमंडल बैठक में 5टी बड़ निष्पत्ति नियाଯାଇଛି। एने केंद्र मंत्री अश्विनी वैष्णव गणमाध्यम को सूचना देइछंती। कृषक कल्याण को प्राथमिकता दे केंद्र सरकार खरीफ ऋतु पूर्व धान उपरे सहायक मूल्य वृद्धि करिसेंती। एने केंद्र सरकार तरफ 2,07,000 कोटी बजेट को मंजूर मिली। यह सह कृषकों को स्वल्प सुध हार रे ऋण जोगाई देबाकू सरकार सुध सहायता योजना घोषणा करिसेंती। केवल धान नुहे केंद्र सरकार मांडिया क्विंटाल उपरे 596 टंका, हरड़ डाली क्विंटाल उपरे 450 टंका मध्य वृद्धि करिसेंती। केंद्र मंत्री अश्विनी वैष्णव गणमाध्यम को कहिसेंती कि सरकार 2025-26 आर्थिक वर्ष पाई धानर सहायक मूल्य क्विंटाल प्रति 69 टंका वृद्धि करिसेंती। गत वर्ष धानर सहायक मूल्य 2300 टंका थिबा बेले एथर चाषी क्विंटाल प्रति 2369 टंका रे मंडी रे बिक्री करि परिबे। नंबर 5 7 दिन मध्य दिव्यांग को विवाह करथिबा व्यक्ति को आर्थिक प्रोत्साहन दियो। मंत्री का कड़ा निर्देश। सामाजिक सुरक्षा एवं दिव्यांग व्यक्ति सशक्तिकरण मंत्री नित्यानंद गंड बुधवार संपृक्त अधिकारी मानक निर्देश देइछन्ति जे जो माने दिव्यांग व्यक्ति सहित विवाह करिसेंति सेमानकु 7 दिन मध्य आर्थिक प्रोत्साहन प्रदान करतु। सांबादिक मानक सह कथावार्ता समय रे एसएसईपीडी मंत्री नित्यानंद गंड कहिसेंति एसएसईपीडी विभागर कार्य एवं योजना गुड़िकर समीक्षा करबा समय रे मु जानिबाकु पाइली जे अनेक लोक बहु दिन धरी आवेदन करिसेंति किंतु राज्य सरकार द्वारा दिव्यांग व्यक्ति मानक विवाह करबा पई प्रदान करा जाउतिबा आर्थिक प्रोत्साहन एपर्यंत पाई नाहंती। मो अधिकारी मानक निर्देश देइछि जे योग्य व्यक्ति मानक यथाशीघ्र आर्थिक प्रोत्साहन जोगाई दियाजिबा निश्चित करंतु। नंबर 6 अवसर दरादेश रे थिबा शिक्षक ओटीटी पास न कले पदोन्नति मना।
निर्देशनामा अवसर द्वारा देश में शिक्षक ओटीईटी पास न कले पदोन्नति मना मसीहा पूर्व नियुक्त समस्त शिक्षकों को पदोन्नति पाइबाकु हेले ओडिशा शिक्षक योग्यता परीक्षा देबाकु पड़िबो। एपरिक अवसर द्वारा देश में प्राथमिक शिक्षकों ओटीईटी बिना पदोन्नति मना एहीपरि एक निर्देशनामा जारी करिसेंती राज्य सरकार, जहाकु नै सारा ओडिशा रे शिक्षक महल रे असंतोषर वातावरण सृष्टि होछि। ओटीईटी पास सर्टिफिकेट नथिले लेवल भी ए रे थिबा शिक्षकों को लेवल भी बी को पदोन्नति मना। सरकार कही परि निर्देश प्रकाश पाइबा परे राज्य रे कार्यरत शिक्षक मानक मध्यरे तीव्र प्रतिक्रिया प्रकाश पाइछि। नंबर 7 खूब शीघ्र राज्य रे घोषणा होई पारे 7 नुआ एनएससी। कृष्णचंद्र महापात्र खूब शीघ्र राज्य में घोषणा हो पारे 7 नुआ एनएससी। बीजेपी सरकार प्रथम वर्ष पूर्ति अवसर में घोषणा हो पारे नुआ एनएससी। प्रथम पर्यायर 7टी नुआ एनएससी घोषणा नहीं चर्चा होने संकेत देते गृह निर्माण और नगर उन्नयन मंत्री कृष्णचंद्र महापात्र। मंत्री कहते पंचायत राज विभाग को तर्जमा पठा जाइछि, तेणु खूब शीघ्र मुख्यमंत्री नुआ एनएससी घोषणा करिपारंती। विधानसभा निर्वाचन पूर्व तत्कालीन बीजेडी सरकार 23 जिलार 57 नुआ पौर संस्था गठन पर घोषणा करथिले, किंतु बीजेडी सरकार एथिपाई कौनसी विधिवत प्रक्रिया आरंभ करिनथिला। सूचना अनुसार प्राथमिक पर्यायर 7टी नुआ पौर संस्था गठन पर मुख्यमंत्री पाखक प्रस्ताव जाइछि। पंचायत राज विभाग एने आवश्यक मंजूरी दे सारिछि, एबे अपेक्षा मुख्यमंत्री अनुमोदन। नंबर 8 पुंजीलाल को आजीवन जेल सजा 7 वर्ष परे आसिला न्याय। एबेकार बड़ खबर, पाटनागढ़ पार्सल बोमा विस्फोरण मामलें दोषी पुंजीलाल को मिला आजीवन जेल दंड। सबु प्रमाण और साक्ष्य को जांच परखिबा परे अभियुक्त पुंजीलाल को दोषी साब्यस्त करने सह एभली दंडादेश शुणाई पाटनागढ़ एडीजीए कोर्ट। दीर्घ 7 वर्ष पर अध्यापक रवींद्र साहू परिवार को मिला न्याय। 2018 फेब्रुआरी 23 तारिख में रवींद्र को पुओ सौम्य शेखर बह मृत्यु तांडव घटाई पुंजीलाल। व्यक्तिगत शत्रुतार प्रतिशोध नेबाकू पुओ सौम्य शेखर उपरे साजिथिला दाऊ। सौम्य विवाह भेटी पठाई पार्सल उपहार, जो थिला विस्फोरक। 2 नवविवाहित दंपति सह परिवार लोके सबु उपहार खोली देखुथिबा बेले ए पार्सल बोमा विस्फोरण होइथिला, जो सौम्य और तांको चिचिमाकर मृत्यु होइथिबा बेले सौम्य पत्नी गुरुतर आहत होइथिले। नंबर 9 मोदी को 4 राज्य गस्त मिलिबो 69,000 कोटी। मोदी को माराथन गस्त आजिठू प्रधानमंत्री 4टी राज्य गस्त करी विभिन्न कार्यक्रम में सामिल हेबे। 2 दिनिया गस्तरे उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंग, सिक्किम गस्त करिवे मोदी। एथिसह 69,000 कोटी टंकार विभिन्न विकासमूलक कार्यर उद्घाटन एवं भित्ति प्रस्तर स्थापन करिवे। गुरुवार मोदी को सिक्किम जिबार कार्यक्रम रही। सिक्किम रे कार्यक्रम में सामिल हेबा सह विभिन्न विकासमूलक प्रकल्पर उद्घाटन करिवे। नामची जिले में 750 कोटी व्यय निर्मित 500 बेड विशिष्ट हस्पिटाल उद्घाटन करिवे। एहा परे सिक्किम रु पश्चिम बंग गस्तरे जिबे मोदी। कूच बेहर जिले में सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन प्रकल्पर भित्ति प्रस्तर स्थापन करिवे। सेही दिन ठारू सेठारू बिहार गस्तरे बाहरिबे मोदी। बिहार में 1200 कोटी टंकार नुआ टर्मिनाल उद्घाटन करिवे। नंबर 10 बढ़िला मंत्री ऑफिसर का मासिक गाड़ी खर्च 6 वर्ष परे भड़ा संशोधन। बढ़िला मंत्री ऑफिसर का मासिक गाड़ी खर्च वृद्धि कले राज्य सरकार। पूर्व निर्धारित घरोई गाड़ी भड़ारे संशोधन करा 50,400 टंका है मंत्री गाड़ी खर्च। सेहीपरि जिलापाल एसपी गाड़ी खर्च 44,400 को वृद्धि करा एने विज्ञप्ति प्रकाश पाई। मंत्री ऑफिसर और वीवीआईपी व्यवहार करुथिबा घरोई गाड़ी भड़ा वृद्धि करा पूर्व निर्धारित खर्च सीमार संशोधन करा प्राय 6 वर्ष पर भड़ा संशोधन नहीं अर्थ विभागर विज्ञप्ति। नंबर 11 आज अनुष्ठित होगा लक्षपति दीदी सम्मेलनी। देशर महिला स्वयं सहायक गोष्ठी मानकर सफलता को समर्थन देवा सह ग्रामीण महिला उद्योगी मानक प्रोत्साहन देवा उद्देश्य रे मिशन शक्ति विभाग पक्षर लक्षपति दीदी सम्मेलनी 2025 आयोजित होब। आज लोकसेवा भवनर सम्मेलनी कक्ष में माननीय मुख्यमंत्री श्री मोहन चरण माझी मुख्य अतिथि भाव जोगदे स्वयं सहायक गोष्ठी आधारित आर्थिक कार्यकलाप जरिया वार्षिक 1 लाख टंका बा तदूर्ध्व आय करिथिबा लक्षपति दीदी मानक प्रोत्साहन देवा सह सम्मानित करिवे।
मान्यवर उपमुख्यमंत्री श्रीमती प्रभाती परिडाଙ୍କ नेतृत्व में 3 कोटी लक्षपति दीदी को सशक्त करने और महिला नेतृत्वाधीन विकास को प्रोत्साहन देबारे राज्य सरकार को गुरुत्वपूर्ण भूमिका को यही सम्मिलन सशक्त करिबो। नंबर 12 रॉकेट बेगर हेबो फाइल काम 6 स्तर रे नुहे एबे 3 स्तर रे बाजिबो मोहर। सरकारी टेबुल फाइल गुंचिबा और समय सापेक्ष हेबनी। पर्यायक्रमे जणे पर जणे बाबू टेबुल को जीवनी फाइल गुरुत्व दृष्टि आवश्यक फाइल 3टी स्तर में बाजिब मोहर। एने सबुज संकेत देइछंती सरकार। नालीफिता तले चापी होई रहबनी विकासमूलक काम। सरकारी काम रे आउ हेबनी समय अपचय। डबल इंजिन सरकार रे विकासर बेग 2 गुणा हेब किंतु एथिरे ढांचागत पुराना सरकारी व्यवस्था साजिबनी बाधक कारण सरकारी व्यवस्थार डिओलिंग करने को नियाଯାଇଛି निष्पत्ति। यह द्वारा विभिन्न प्रकल्पर फाइल रॉकेट बेगरे बाजिब मोहर। पूर्व सरकारी फाइल सहायक सेक्शन ऑफिसर ठारू सचिवों निकट में पहुंचवा प्राय 6 ରୁ 7टी स्तर देई जिबाको पड़ुथिला। डिओलिंग व्यवस्था द्वारा यहाकू 3टी स्तर को कमाइबा को निष्पत्ति होछि। नंबर 13 68 जन को पद्म पुरस्कार देले राष्ट्रपति शारदा सिन्हा को मरणोत्तर पद्म विभूषण। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति भवन में द्वितीय पर्याय पद्म पुरस्कार प्रदान करिसेंती। लोकगायिका डॉक्टर शारदा सिन्हा समेत मोट 68 जन विशिष्ट व्यक्ति को पद्म पुरस्कार दिया। समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह, विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर प्रमुख उपस्थित थिले। बिहार लोकगायिका स्वर्गत डॉक्टर शारदा सिन्हा, नृत्यांगना कुमुदिनी लखिया को मरणोत्तर पद्म विभूषण सम्मान प्रदान करा जायछि। सेही भली राम मंदिर आंदोलन में सामिल स्वाधी ऋतुंभरा, अभिनेत्री शोभना चंद्र कुमार, पूर्वतन विचारपति जेएस खेर, शिल्पपति नाली कुपुस्वामी चेट्टी और शिक्षाविद डॉक्टर विवेक देवराय को पद्म विभूषण मिली। नंबर 14 प्लेटफॉर्म रे वीडियो ब्लॉग मना। रेलबाई समस्त ब्लगर एवं यूट्यूबर को जातीय सुरक्षा दृष्टि यार अधिकार क्षेत्र अंतर्गत स्टेशन गुड़िकर विस्तृत फोटोग्राफी किंबा वीडियो न करने को अनुरोध करिछि। पाकिस्तान पाई गुप्तचर अभियोग में गिरफ होइतिबा हरियाणार ज्योति मालोत्रा मामला को ध्यान में रखी रेलबाई यह पदक्षेप नहीं। पूर्व रेलबाई कहिछि जे संपृक्त अधिकारी माने नजर रखिबे एवं निश्चित करिबे जे केही गुरुत्वपूर्ण स्टेशन गुड़िकर विस्तृत फोटोग्राफ नहीं पारिबे नाही। पूर्व रेलबाईर जड़े मुखपात्र कहते स्टेशन परिसर एवं प्लाटफर्म फोटोग्राफ किंबा वीडियो नेबा उपरे प्रतिबंधक लागू होछि। एबे आमे सारा देश में सृष्टि होतिबा परिस्थिति एवं सुरक्षा सतर्कता सहित नजर रखा को निष्पत्ति नेइछु। अधिकारी कहते जे किछि ब्लॉगर किंबा यूट्यूबर रेल स्टेशन गुड़िकर वीडियो ब्लॉग तैयारी करने को चेष्टा करती जहाँ खूब चिंताजनक। से कहते जे समस्त विभाग एवं विभाग रे कटकणा जारी अछि किंतु केतेक लोक निर्देशावली पालन करने को चाहूनाहांती। नंबर 15 लखनऊ विपक्ष इतिहास रचिले जितेश शर्मा। जितेश शर्मा मंगलवार लखनऊ विपक्ष एक चमत्कार अर्धशतकीय इनिंग्स खेलिथिले। एही समय से एमएस धोनी 7 वर्षर पुराना रेकर्ड भांगिथिले। मंगलवार दिन लखनऊ सुपर जायंट्स विपक्ष जितेश शर्मा एक चमत्कार इनिंग्स खेलिथिले। या सहित जितेश इतिहास पृष्ठारे निज नाम पंजीकृत करिसेंती। एही समय जितेश एमएस धोनी 7 वर्षर पुराना रेकर्ड भांगिथिले। 228 रन पिछा करुथिबा बेले जितेश 33 बॉल 85 रन एक द्रुत इनिंग्स खेलिथिले। गोटे समय लागुथिला जे आरसीबी एही मैच हारिजिबो किंतु जितेश का उत्कृष्ट इनिंग्स पाई दल 8 बॉल बाकी थाई मैच जीतीगला। जितेश तांको 85 रन इनिंग्स रे 8टी चौका और 6टी छक्का मारिथिले। से मयंक अग्रवाल पंचम विकेट पाई 107 रन अपराजित भागीदारी करथिले एवं दल को मैच जिताइबारे सहायता करथिले। नंबर 16 रूसियार विश्वयुद्ध 3 चेतावनी सारा विश्व रे चहल। पूर्वतन रूसिया राष्ट्रपति तथा वर्तमान रूस सुरक्षा परिषद उपाध्यक्ष दिमित्री मेदभेदेव अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को एक कठोर चेतावनी देइछंती। ट्रंप को द्वारा रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को समालोचना कराजिबा परे मेदभेदेव कहचंती जे एकमात्र प्रकृत भयंकर जिनिस हेउची तृतीय विश्वयुद्ध। ट्रंप यहाक बुझे बोली से आशा करती बोली मेदभेदेव एक्स रे पोस्ट करछंती। एही चेतावनी ट्रंप को एक ट्रुथ सोशल पोस्ट को नहीं आसी जो से पुतिन को निया सह खेलुछंती बोली अभियोग करथिले। ट्रंप कहिथिले जे जदि तांको पाई न होइथांता तेबे रूसिया पाई अनेक खराब जिनस घटिथांता। यहा पूर्वरु रविवार दिन ट्रंप पुतिन को पागल बोली मध्य कहिथिले।
नंबर 17 एक्स रे मिलिबा पेमेंट फीचर। एलन मस्क तांको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स रे एक पेमेंट फीचर जोड़ाकू चाहते। यह फीचर माध्यम व्यवहारकारी माने सेमानकर एक्स आप रु डिजिटल पेमेंट करें। कंपनी फीचर उपरे बहुत दिन धरी काम करुला। यार बीटा संस्करण किसी निर्दिष्ट व्यवहारकारी आरंभ कर। एलन मस्क यह पदक्षेप तांको एक्स प्लेटफॉर्म को एक मल्टी आप भाव में विकसित करने। व्यवहारकारी माने एबे एक्स माध्यम लॉकिंग, वीडियो शेयरिंग, लाइव वीडियो भली वैशिष्ट उपभोग करें। पेमेंट फीचर जोड़ी हेबा परे एही आप एक सुपर आप परी काम करिबो। टेस्ला एवं स्पेस एक्स किछि समय पूर्व तांको ऑफिशियल हैंडल एक्स मनी फीचर को टीज करथिले।